ओके फ्रेंड्स, तो आज के इस न्यू वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि व्हाट्सएप पर नोटिफिकेशन आता है, मैसेज आता है तो साउंड नहीं आता है या फिर से आपको पता नहीं लग पाता है। तो इस प्रॉब्लम को फिक्स कैसे करें? तो सबसे पहले व्हाट्सएप ऐप ओपन करिए, फिर राइट साइड में कॉर्नर में 3 डॉट का ऑप्शन दिया गया है तो इस पर क्लिक करिए। फिर दोस्तों सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करिए और नीचे की ओर स्क्रॉल करिए। उसके बाद नोटिफिकेशंस वाले ऑप्शन पर क्लिक करिए। कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा और यहाँ पे जैसे कि रिएक्शन नोटिफिकेशंस को ऑन कर दीजिएगा, कॉन्वर्सेशन टोन्स को ऑन कर दीजिएगा। अगर ये ऑफ हो रखा है तो यूज़ हाई प्रायोरिटी नोटिफिकेशंस को ऑन कर दीजिएगा। ठीक है, कुछ इस तरीके से सभी को यहाँ पे ऑन करके रखना है। उसके बाद राइट साइड में कॉर्नर में 3 डॉट का ऑप्शन दिया गया है तो इस पर क्लिक कीजिए। फिर रीसेट नोटिफिकेशन पर क्लिक कीजिए और एक पॉपअप आएगा। फिर से आपको रीसेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद बैक करके होम पेज पे आइए और सेटिंग ऐप को ओपन करिए। फिर नीचे की ओर स्क्रॉल करिए और नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए। फिर नीचे की ओर स्क्रॉल करिए और व्हाट्सएप एप्लीकेशन ढूंढकर उस पर क्लिक करिए। कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा और दोस्तों अलाउ नोटिफिकेशन पहले से ही ऑन मिलेगा, बाकी आपके फ़ोन में ऑफ हो रखा है तो इसे ऑन कर दीजिए और लॉक स्क्रीन, बैनर, बबल इन सभी के चेकबॉक्स को कुछ इस तरीके से टिक कर दीजिए। फिर नीचे की ओर स्क्रॉल करिए, रिंगटोन, वाइब्रेट इन सभी को ऑन कर दीजिए। कुछ इस तरीके से ऑन करके रखना है। फिर नीचे की ओर स्क्रॉल करिए और ग्रुप नोटिफिकेशंस वाले ऑप्शन पर क्लिक करिए और अलाउ नोटिफिकेशंस को ऑन कर दीजिए। लॉक स्क्रीन, बैनर इन सभी के चेकबॉक्स को टिक कर दीजिए। फिर बैक आइए और मैसेज नोटिफिकेशंस पर क्लिक करिए और अलाउ नोटिफिकेशंस को ऑन कर दीजिए और लॉक स्क्रीन, बैनर या फिर से कह सकते बबल इन सभी को जो है वो टिक कर दीजिए। फिर बैक आइए और नीचे की ओर स्क्रॉल करिए और भी काफ़ी सारे परमिशंस यहाँ पे मांगे गए हैं तो एक एक करके सभी को अलाउ कर दीजिएगा। सारे को ऑन करने के बाद फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन करिए। जब फ़ोन ऑन हो जाएगा और नेक्स्ट टाइम से आपके व्हाट्सएप पे जब भी नोटिफिकेशन आएगी, मैसेजेस आएगी तो उसका साउंड भी आएगा, साथ ही साथ आपको पता भी लग जाएगा। बाकी फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।